Now is English High School and Naz Urdu High School under the People Education Trust celebrated Tipu Sultan Day. People of Mumrat, Thane and Mumbai got the fully knowledge by this program. Because of people demand, once again we held golden era of Muslim Emperor to wash up negativity of Muslim Emperor from the mind of new generation. Thank you very much. This program is held by the People Education Trust. Under the People Education Trust, we are running a school, 9th English School and North High School. Even we are running a school in a Kosa English School with the name of Kosa English School. As we have arranged this program, the golden era of Muslim Empire. Because of this, already we have arranged a program, the lifestyle of Tipu Sultan just previously, before the 2 years, which benefited the people of Mumra. Nearby, the counts comes to the 25,000. From there, we got the general idea to celebrate this event. As there is a very misconception between the Hindu community and the religion beside the Islam, so we have to clarify the misconception, and the aim is to just wash out the misconception from the minds of the other religion. As you can see, very first we have arranged the things which shows how the Muslim Empire run through his era. And the misconception comes from the British government, as they have looted the Muslim Empire very thoroughly. And while going back, they put the wrong things of a Muslim Empire in the minds of the Indian people. So there, our main reason for arranging this program, that the people should know the actual history, the actual background which the Muslim Empire is running through. Thank you.
छोटा सी नमूना पेश किया जाएगा. इट्स जस्ट अ सिंपल थिंग. हमारा एक पूरा प्रोग्राम है जो बाकी है, बट राइट नाउ एक सिंपल सा एक आपके सामने परफॉर्मेंस ये बच्ची कर रही है. खिदमत में गुलाया किधर पेश करें. थैंक यू वेरी मच सर. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. माशाल्लाह ये एग्जीबिशन देखकर बहुत अच्छा लग रहा है कि नाइस और नाज उर्दू स्कूल ने ये एग्जीबिशन का एहतमाम किया है और हमारे असलाफ की जो ज़िंदगी है उन्होंने क्या क्या कुर्बानियां दी है हमारे वतन के लिए ये यहाँ नुमाया किया गया है. मैं हमारे TMC के स्कूल की तरफ से और तमाम मुमरा वासियों की तरफ से रफीक सर और उनकी टीम का बेहद मशकूर व ममनू हूँ. Corruption has become a part of life. It has entire has become a part of life. It has entire the very roots of the Indian society. Our corruption. Our minister are corrupt. Our people are corrupt. And our officer are corrupt. Every politician without exception is corrupt. Even our anti-corruption departments falls on easy prey to the wiles of the corrupt person, and they let them go scot-free after minor punishment. Their law of hand is too weak to deal with corruption and elements with an iron hand. The vested interested rule the roost. Everybody feels like helpless in such states of affairs. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu alaihi ilaha illallah. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi
नाइस इंग्लिश स्कूल के ट्रस्टी मेंबर आदरणीय रहीम सर, रफीक सर, जमीर सर और दिलावर सर और हमारे प्यारे तारिक सर, हमें बहुत खुशी होती है कि हम हमारे हिस्ट्री के बारे में हमेशा किताबों में पढ़ते हैं, पर बहुत सी कुछ चीज़ें जो चीज़ होती है वो आज अच्छी देखने के लिए मिली। एक अच्छा अनुभव यहाँ पे मिला जब सर ने हमें इनविटेशन दिया कि ऐसा एक हम लोग अनोखा कार्यक्रम रख रहे हैं जिसके माध्यम से हमारे जो पहली जो पीढ़ी हुई उन्होंने किस प्रकार से इस इंडिया को डेवलप किया और उस समय कौन से हथियार युद्ध में या वॉर में इस्तेमाल किए गए उसका एक एग्जीबिशन रखा है। आप आइए और देखिए। तो आज मुझे बहुत खुशी होती है कि ऐसे एग्जीबिशन के कारण उस ज़माने में लोगों ने किस प्रकार के हथियार और सामग्री जो इस्तेमाल की थी आज देखने के लिए मिल रहा है। मैं मुस्लिम हूँ, तू हिंदू है दोनों इंसान। मैं मुस्लिम हूँ, तू हिंदू है दोनों इंसान। ला मैं तेरी गीता पढ़ लूँ, तू पढ़ ले कुरान। अपना तो दिल में है दोस्त बस एक ही अरमान। अपने तो दिल में है दोस्त बस एक ही अरमान, एक थाली में खाना खाए सारा हिंदुस्तान। I would like to express my views on women empowerment in India. As we know that men and women are two wheels of one vehicle. Both are necessary to run a life. But are we really considering both of them equal? Are we giving women the right place what they deserve? There are many such questions which are need to be answered. Women empowerment in India is very necessary. I really appreciate you. Thank you so much. Now next, I like to call Khan Faizan and Asjad from Standard. They want to sing a naat in front of us. Please clap for them. Sham suraj ko dhalna sikhati hai, shama parwane ko jalna sikhati hai. Girne walo ko takleef to hoti hai, girne walo ko takleef to hoti hai, par thokar hi hai jo insaan ko chalna sikhati hai. Assalamu alaikum everyone. My name is Kev Kapadia. I'm son of Rafiq Kapadia, your principal. It's a great feeling to be here. सर्व बंधू आणि भगिनी, आजचा कार्यक्रम एवढा भारी झालेला आहे की आपल्या मुंबईची शान आहे.
के बाद मुझे एक बात का बहुत एहसास हो गया कि दिस वॉट एवर दिस रफीक सर एंड टीम इज डूइंग दैट्स रियली ग्रेट जॉब बिकॉज रिगार्डिंग टीपू सुल्तान हमारी हिस्ट्री में आई थिंक इट्स इन सेवेंथ स्टैंडर्ड बहुत छोटा सा पैराग्राफ है आई रिमेम्बर व्हेन आई वाज स्टडिंग इन स्कूल तो उस छोटे से पैराग्राफ से उनका इतना बड़ा जो हमारे देश के लिए योगदान है वो हमें कभी पता नहीं चलेगा और हम बच्चों के लिए ये जो सर ने किया है हमारे बच्चों के लिए दैट इज़ रियली ग्रेट जॉब कि उनकी हिस्ट्री हमारी हिस्ट्री प्रॉपर हिस्ट्री उन बच्चों तक पहुंच रही है स्टेज पे सभी मौजूद मेरे दोस्त मेरे नौजवान साथियों बच्चों जरा साइलेंट रहना कुछ थोड़ी बात अपनी तारीख की हम लोग कर लीजिए जब मैं थर्ड स्टैंडर्ड में था तो मैं फैजाबाद कनोसा कॉन्वेंट इंग्लिश हाई स्कूल में पढ़ता था तो वहाँ के हिस्ट्री के अंदर दो तीन चीज़ें जो है हमारे उसमें बुक के अंदर रहता था जो गवर्नमेंट की बुक थी उसमें जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करता था वो हैदर अली और टीपू सुल्तान की स्टोरी अंग्रेज़ों की लड़ाई के अंदर अगर इस देश में कोई राजा जिसको किंग कहा जाता था इस मुल्क के अंदर बादशाह तो एक ही बादशाह था जो हैदर अली थे कि दक्कन के अंदर ब्रिटिश फौज को घुसने नहीं दिए थे और दक्कन के अंदर उनके इंतकाल के बाद टीपू सुल्तान एक बड़े फ्रीडम फाइटर बन के उभरे और उन्होंने वाहिद एक हिंदुस्तान के अंदर बादशाह था जो बैटल के अंदर मैदान जंग के अंदर ब्रिटिश फौज से लड़ता हुआ अगर कोई शहीद हुआ है इस मुल्क के अंदर तो टीपू सुल्तान है सबसे पहले तो मुबारकबाद नाइस इंग्लिश स्कूल और नाज़ उर्दू हाई स्कूल के प्रिंसिपल मैनेजमेंट ट्रस्टीज़ और उनके तमाम अहदेदारान को ये बहुत बड़ी बात है और अभी हम लोग जैसे ही आ रहे थे तो जो लोग बड़े बड़े प्रोग्राम अरेंज करते हैं उन लोग भी हैरान हैं कि इतना अच्छा जो है वो इन्होंने इंतज़ाम किया उन हथियारों की नुमाइश यहाँ पर करना कोई आसान काम नहीं है कि जो अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुए हैं और उसकी नुमाइश यहाँ पर रखी गई मैं इसके लिए ख़ास तौर पर मुबारकबाद देता हूँ ये खुशकिस्मती है मुमरा वालों की कि उन्हें ये देखने का मौका मिला है और उसके बाद अपने असलाफ़ की तारीख से वाकफ़ कराने के लिए मैं तमाम ट्रस्टीज़ का और उन तमाम लोगों का जिन्होंने इस शानदार नुमाइश के इनेकाद में दिन रात एक किया है उन तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ बहुत बहुत शुक्रिया।